of articles in that commission regarding the future. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم يا رب صل على سيدنا مولانا وسلم على سيدنا مولانا وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون واتقوا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم اذ كنتم اعداء فالف بين قلوبكم فاصبحتم بنعمته اخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فانقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر أولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. صدق الله العظيم. محترم صادر حضرات، یہ سورہ آل عمران کا 11واں سورہ ہے جو آپ کے سامنے تلاوت کیا گیا ہے. میں اللہ تعالیٰ بیان فرما رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو جیسا آخرت سے ڈرنے کا ولا تموتن الا وانتم مسلمون اور مت مرو مگر مسلمان ہو کر واسطنوں کے حفظ اللہ جمیع ولا تفرق اور اللہ کی رسی کو مضبوط تھامے رہو ولا تفرق اور تفرقہ مت ڈالو واذکروا نعمت اللہ علیکم اذ کنتم اعداء فاالف بین قلوبکم یاد کرو اللہ کی نعمت تم پر بھی جب تم تھے ایک دوسرے کے دشمن اللہ کا بہنا کرو اللہ نے ان پر ڈالی تم ہمارے ظلم میں فاسبہ تم نے نعمت لکھوانا اور تم ہو گئے اللہ کی نعمت سے دوسرے کے بھائی. تو اس میں اللہ تعالیٰ فرما رکھے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ اے ایمان والو اللہ کا تقویٰ اختیار کرو. پھر تقویٰ تقویٰ کے معنی ڈر کے ہیں اور تقویٰ اللہ کے احکام کو اور اللہ کے علیہ حکم کو ماننے کا اور اللہ کے فرمان پہ چلنے کا مطلب ہے. اور ڈر جو ہے اس سے پہلے بتا گیا تھا کہ ڈر جو ہے دو قسم کے ہوتے ہیں. ایک انسان ڈر سے دور بھاگتا اور ایک ڈر جو ہے اللہ کے قریب کرنے والا. تو یہ یہاں پر جو ڈر ہے وہ اللہ سے دور بھاگنا نہیں ہے بلکہ اللہ کے قریب ہونا ہے. اور امن تو خدا حقہ تو پاتی ہی یعنی جیسا حق ہے اس سے ڈرنے کا. حق ہے سے مراد کیا ہے؟ یعنی اللہ سے قریب ہونے میں یا اللہ کے کردار یا اللہ کے قانون کی پابندی کرنے میں تم پوری پوری کوشش کرو جدت کرو. کیونکہ انسان اسلام کے اللہ رسول کے احکام پہ چلنے میں تھوڑا سا مصیبت آئے تو انہیں بے چین ہو جاتا. کیونکہ مسائل اور جو ہے مخالفت یا مشکلات جو درپیش ہوتے ہیں اس کی وجہ سے انسان تھوڑا کنارہ کش ہونے کی کوشش کرتا. تو اللہ تعالیٰ حفاظ و پاتی ہی حفاظ و پاتی ہی سے مطلب جو ہے یعنی جیسا حق ہے اس کے ڈرنے کا. یعنی پوری پوری جو ہے کوشش کرو
अल्लाह के रास्ते पे चलने की। जैसा जाहिदु हक़ा जहाद ही आया कुरान, तुम जहाद करो उसके हक़ है जैसा हक़ है जहाद का, जिद्दत करो या कोशिश करो जैसा उसके हक़ उसका हक़ है। यानी दुनिया में कोई चीज़ हासिल करने के लिए इंसान बार बार कोशिश करता और जो है अथक कोशिश करता और पूरी मेहनत लगा के उस चीज़ को पाना चाहता। अब अल्लाह का काम करने के लिए भी इंसान की जब मुसीबत आए और वो पलट गया तो बड़ा काम करना होता। इसके लिए जो है रसूलुल्लाह ने फरमाया, मुबल्लिगे इस्लाम का दिल इतना बड़ा और इतना वसी रहना कि हर मुसीबत को कंधा पहचानी से उन्हें कबूल करना, तो मैदान में आगे बढ़ सकते। अल्लाह के राह में मसायब तो आते रात दिन जो है, और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से तारीख में हदीस में ये घर वाले भी आपको तंग करते थे, बाहर वाले भी तंग करते थे। घर वाले से मुराद जो है खानदान और कबीले वाले जो करीबी लोग थे, वो भी आपको जो है ना तंग करते थे और बाहर वाले जंग करते थे। बाहर के लोग भी जो है आपकी बातों को या इस्लाम को कबूल नहीं करना चाहते थे, इंतहाई दर्जे के तकालीफ थी। तो उतने तकलीफ होने के बावजूद भी जो जिद्दत और जो कोशिश हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम किए, ऐसी कोशिश जो है कोई नहीं कर सकता। और मुसलमानों का जो है फरीज़ा है कि जहाँ तक हो सके उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करके जिद्दत करने की कोशिश करें, और जो इंसान जितनी कोशिश करता है उतना बड़ा काम कर देता। मन जदा वजरा, दुनिया में जो है हुकूमत हासिल करना है तो कितने मेहनत नहीं करता इंसान, बहुत मेहनत करता। पैसा हासिल करना है तो मुफ्त में फुकट में पैसा आता क्या? पैसे के लिए अपनी दुनियाई चीज़ें हासिल करने के लिए इतनी जिद्दत करता अपनी जान तक हलाकत में जो है ना हलाकत में डाल देता। जान जाने का अंदेशा है, हज़रत खुदा आलम करना बी बच्चों की मोहब्बत में फौज में दाखिल होकर गोली का नशाना बनने के लिए तैयार हो जाता। वहाँ पर हालांकि मौत है मालूम है, लेकिन उसके बावजूद भी जो है दौलत हासिल करने के लिए या जिंदगी जो है ना आसान पैसा हासिल करने के लिए आराम से जीने के वास्ते गोली का नशाना बनने के लिए तैयार हो जाता। बड़े बड़े इमारतों पर चढ़ के जो है तामीरात करने के वास्ते तैयार हो जाता। ये दुनिया के लिए अल्लाह की जगह कुरान करीम में फरमाता, या ये इंसान इन का खाद्य हो नीला राशि का कदन पर मुलाफी है, इंसान तू बहुत बड़ा मेहनती वाक़ हुआ, अगर ये मेहनत मेरे लिए करता तो मुझे पा लेता। जो मेहनत दुनिया के लिए कर रहा अगर वो मेहनत अल्लाह के लिए किया होता तो ज़रूर जो है ना अल्लाह को पा ले, अल्लाह नजर आएगा। जो ही नौमाइन नाजर से नीला रखते हैं नाजरा, चंद चेहरे ऐसे रहेंगे कि वो मुझे देखते रहेंगे। तो जो इंसान जैसा अमल करेगा वैसे जो है उसको फल मिलता। अगर दुनिया के लिए किया तो दुनिया का जो है ना उसको दौलत हासिल होगी, हुकूमत हासिल होगी, लेकिन इस्लाम के लिए अगर कुर्बानी किया तो ये बाकी रहने वाली है। बल आखिर तकवा बाकी रहने वाली क्या है? तकवा है, परहेजगारी है। तो इस तरह जो है सहाबा इकराम मामूली जो है ना जिद्दत नहीं करे इस्लाम को कायम करने के लिए, जानी दुश्मन इस्लाम को मिटाने के लिए हर कदम पर जो है ना जान के दुश्मन बने हुए हैं, लेकिन उसके बावजूद भी सहाबा इकराम जो जवाबर्दी दिखाए और जो बड़े बड़े कुर्बानियाँ दिए, तो ये जो है कुर्बानियाँ देने का नाम है हक्का तुकाती। यानी जो है उसके जो है डरने का हक ये है कि तुम जो है अपनी जान से भी मत डरो बल्कि अल्लाह से डरो। अपने जान से मत डरो तो मुराद जो है अपनी जान भी अगर चले गई इस्लाम की राह में तो इसकी परवाह मत करो। जैसे सहाबा इकराम जानों के नजराने पेश करने में कोई परवाह करे, अगर इतने बड़े कुर्बानियाँ सहाबा इकराम न देते तो इस्लाम उतना जल्दी जो है ना पूरे अरब से छा जाता था। 23 साल के अंदर पूरे अरब को मुसलमान थे, पूरे अरब में जो है ना इस्लाम का बोलबाला हुआ। तो ये जो है नमूना है उम्मत के लिए। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमान है कि मा अना अलैहि व सहाबा, कामयाबी के लिए मेरा और मेरे सहाबा का नमूना है हमारे लिए। तो यही जो है रास्ते से कामयाब हो सकते हैं। तो आज जो है इंसान अल्लाह से डरना या अल्लाह का जो है ना तकवा अख्तियार करना, फिर मुराद कहेंगे
इंतहाई जो है कुर्बानी देने के लिए अल्लाह के रास्ते में तैयार हो जाते हैं। इसका नाम है कि तो मत मरो मगर इस्लाम में आके, यानी मुसलमान हो गए। मत इंसान की जान तो जाना है, कोई भी जो है इंसान हज़ार दो हज़ार साल जो है जिंदा रह के दुनिया में हुकूमत करना है, पैसे कमाते हुए ऐशो आराम से जिंदगी गुजारने वाला तो नहीं है, उसकी जान जाने वाली ही है। लेकिन अल्लाह तआला फरमाता है कि तुम जो है दुनिया के लिए मत मरो, दुनिया के मरबूब महबूब चीज़ों में जो है मरने वाले बहुत है, लेकिन जो है अल्लाह के रास्ते में अल्लाह के लिए मरने वाले कोई, और जो अल्लाह के रास्ते में मरता उन्हें जिंदा है। वला तकुलु लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाह अमवात बल अहयाउ वलाकिन ला तशऊरून। यानी जो अल्लाह के राह में मारे जाते हैं अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम जो है उनको मुर्दा मत कहो बल्कि वो जिंदा है। और एक जगह अल्लाह ताला फरमाता है वला तहसबन्ना लज़ीना कुतिलू, कि गुमान भी मत करो कि अल्लाह के राह में जो लोग कतल हुए, वला तहसबन्ना लज़ीना कुतिलू फी सबीलिल्लाह अमवात बल अहयाउ इंद रब्बिहिम युरज़क़ून, यानी वो बल्कि वह जिंदा है और अल्लाह उनको रिज़्क़ दे रहा, अल्लाह से वो रिज़्क़ पा रहे हैं। तो इस तरह जो अल्लाह की राह में मारे जाते उनकी ताकत जो है दुबला हो जाती। हज़रत इमाम हुसैन अली मुकाम रज़ियल्लाहु ताला इस्लाम के लिए शहीद हुए, आपकी ताकत जो है दुबला हो गई, सारी दुनिया में आपके नाम लेवा। हुसैन जो है इमाम हुसैन अली मुकाम रज़ियल्लाहु ताला इस्लाम के लिए कुर्बानी देख के गोया के मुसलमानों को जिंदा करे, और मुसलमान जिंदे होना और इस्लाम जिंदा होना गोया जो है ना उसकी जिंदगी है। अपनी जान से इस्लाम को जिंदा करे, जब इस्लाम जिंदा हुआ तो आपका नाम किताब है वो जिंदा हुआ। इसलिए हजरत सुदारम फरमाए सर कलम सजदे में करवाया है जिदे मर्दूद मर गया दुश्मन हक, आप अब तक जिंदा। दुश्मन हक मरा कतले होता है नसल में मर्जी यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है करबला के बाद। इमाम हुसैन का कत्ल असल में यजीद की मौत है, क्योंकि जो है इमाम हुसैन तो हक पे थे, जब हक पे रहकर जो है शहीद हुए तो बाद में आने वाले जब गौर करें तो नाहक कौन है, इमाम हुसैन की जो है ना खता क्या थी, हक पे कौन है नाहक कौन है। तो उसके बाद इमाम हुसैन की जो बिला बदल जो है ना जो एहसान है और जो कुर्बानियां हैं उसकी वजह से सारी उम्मत में जो है ना रूह पैदा हुई, जिंदगी पैदा हुई। तो ये जो है बहुत बड़ा रिश्ता है, यह ज़ाहिर रिश्त जो है खा के इंसान थोड़ी देर में भूखा हो जाता, लेकिन इमाम हुसैन का जो है रूहानी रिज़्क़ ऐसा है जैसा ये रिज़्क़ खा तो आदमी जो है ना जिंदा हो जाता, लेकिन रूहानी रिज़्क़ से क्या है जब मुर्दा जिंदा हो जाते इस्लाम के जियाने बन जाते। तो बहरहाल जो है यहाँ पर अल्लाह ताला ये फरमा रहा है कि वला तमुतुन्ना इल्ला वअंतुम मुस्लिमून, तो मत मरो मगर मुसलमान बन के मरो। यानी दुनिया में जो है बहुत से कामों के लिए इंसान हुकूमत के लिए अपनी जान गंवा देता, दौलत के लिए अपनी जान गंवा देता है, और औरत के लिए अपनी जो है ना जान गंवा देता, लेकिन जो है जो इस्लाम के लिए अपनी जान को दिया वो जो है कामयाब है। अल्लाह ताला फरमा रहा है दुनिया में और आखिरत में कामयाब और कामरान है। तो सहाबा इकराम जो इस्लाम के लिए जाने थे आज उनकी जाने जिंदा और जावीद है, और जो है अल्लाह ताला इनके सहाबा इकराम का नमूना सारी दुनिया के लिए मशाल राह हिदायत है। अल्लाह ताला फरमाता है कुरान करीम में के वला तहिनु वला तहज़नु अंतुमुल आलौन, आलौन जो है आला की जमा आलौन है, आलौन जो है ना अब्दुल तब्दील का तेगा है। यानी सहाबा इकराम जो इस्लाम के लिए निडर होकर मैदान में आगे बढ़े, जिसकी वजह से वो मोमिन बने, और अल्लाह ताला उनको क्या फरमाए अंतुमुल आलौन बिल्कुल तुम मोमिन, तुम जो है तुम्ही मोमिन है और तुम्ही जो है ना आला है, यानी आपके जैसी कोई जो है ना जमात नहीं है। अगर तुम इस्लाम के लिए कुर्बानी दे तो इस्लाम के लिए जो कुर्बानियाँ दी है सहाबा इकराम, जिसकी वजह से जो है कोई जमात रूहानी जमात आपके बाद आ सकती ना पहले, तो ये जो है इस्लाम के लिए बड़े बड़े कुर्बानियाँ दी सहाबा इकराम अंतुम लालन इनकू इनको तो मोमिन फरमाना। तो यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहे कि वला तमुतुन्ना इल्ला वअंतुम मुस्लिमून, यानी मत मरो तुम मगर
मुसलमान हो के बल और मरतबा जाए हजरत अली करम अल्लाह वाली हजरत अली करम अल्लाह वाली से जब फातिलाना हमला हुआ तो उस वक्त जो है बिस्तर पे है बिस्तर भर पे है शहादत का आलम है उस वक्त मैंने हजरत अली फरमाया कि मैं जो है आज कामयाब हुआ जो है शहीद करने वाला जो है शहीद किया उसको पकड़ के लाए बंदे करे उसके बाद जब लोग मिजाज कुर्सी के लिए आ रहे तो हजरत अली करम अल्लाह वाली फरमा रहे कि मैं आज कामयाब हुआ तो सहाबा पूछे कि आप दरे खैबर उखाड़े उस वक्त जो है ये जुमला नहीं बोले कि मैं कामयाब हुआ और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पे सोए और वहाँ से जो है ना बच के आए आप ये नहीं फरमाए कामयाब हुआ आज जो है शहीद हुए आप आपकी जान जाए और ये फरमा रहे कि जो है मैं कामयाब हुआ इसमें ये क्या राज है तो हजरत अली करम अल्लाह वाली फरमा रहे कि जो है मेरी जान इस्लाम पे और ईमान पे जारी इसलिए मैं कामयाब हूँ क्योंकि कोई इंसान ये नहीं कह सकता बड़े बड़े जो है ना अच्छे अच्छे लोग भी फिसल जाते इस रास्ते में मसायब और जो है ना परेशानियों को देख के अच्छे अच्छे जो है ना फिसल जाते ईमान पे कायम रहना और ईमान पे मरना ये सबसे बड़ी जो है ना अल्लाह ताला की देन है और अल्लाह का फजल है ईमान पे मरना तो जो है मैं ईमान पे जो है ना यहाँ से जा रहा हूँ ये मेरे लिए कामयाबी है करना हजरत अली करम अल्लाह वाली बहरहाल जो है इंसान कब जो है ना उन्हें फिसल जाता दौलत के हवाले हो जाता ऐसे बहुत सुंदर सहाबा किराम के वाकयात है वो एक सहाबी आके फरमाए हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास या रसूलल्लाह जो है दौलत की दुआ कीजिए तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि मेरी ज़िंदगी अच्छी नहीं है तो उसके तीन मरतबा ये आप फरमाए तो जो है दुआ के लिए वजह के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ फरमाए दुआ फरमाने के बाद में उन्हें बहुत बड़े दौलतमंद बन गए दौलतमंद बनने के बाद जब ज़कात के लिए हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भेजे उनके पास तो उन्होंने बोले ये क्या है भाई टैक्स ले रहे क्या हमारे से हम मेहनत करके कमाए हमारी जो है ना दौलत है आप आके जो है पैसे वसूल कर रहे हमारे से मैं नहीं देता तो अधोलोक में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उसके बाद जो है हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आके सुनाए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए आप अगर वो ला कर दिए भी तो मर लो तो उसके बाद जो है तारीफ में आता ये हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अलैहि के दौर में ज़कात ले के आए हजरत सिद्दीक अकबर कबूल नहीं किए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारी दौलत या तुम्हारी ज़कात में कबूल करें मेरे को भी कबूल करने वाला फिर इसके बाद हजरत अली हजरत उमर रज़ियल्लाहु अलैहि के दौर में फिर हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अलैहि के दौर में हजरत अली करम अल्लाह जी के दौर में चारों खुल्फ़ाए राशिदीन के दौर में ज़कात ले के आए लेकिन कोई नहीं ये जो है इंसान ईमान वाला रहना बहुत बड़ी दौलत है दौलत की मोहब्बत में आके इंसान फिसल जाता अल्लाह के रसूल से जो है उन्हें मुंह मोड़ लेता तो इसलिए अल्लाह ताला फरमा रहा है वला तमुतुन्ना मुस्लिमून यानी ईमान वाले होकर यानी मुसलमान होकर इस्लाम के लिए लड़ो ये तुम्हारी जो है सबसे बड़ी कामयाबी है इसके बाद अल्लाह ताला फरमा रहा है कि वातसिमू बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफरकू और जो है वातसिमू बिहब्लिल्लाह अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामो अल्लाह की रस्सी से मुराद जो है मुख्तलिफ जो है मुफस्सरीन मुख्तलिफ बयान उसके जो है तारीफ से बयान करना कि हब्लुल्लाह क्या है और हब्लुल्लाह जो है हदीस और कुरान जो कुछ जो है ना हब्लुल्लाह करार दिए कि जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है और कलामुल्लाह और जो है यहाँ पर मुबल्लिग़ीन हमेशा बयान फरमाते हैं कि हब्लुल्लाह अल्लाह की रस्सी क्या है कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कलमे के यानी रस्सी के दो बल होते तो इसी तरह जो है ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह जो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह को थामा रहा उन्हें जो है कभी भी तदरीक में नहीं पड़ता और कुरान को जो है क्योंकि मौलाना मोहम्मद अली साहब बयान कर रहे हैं कि कुरान को बहुत से अहदीस भी रिवायत करें इसमें कि कुरान जो है ना ये हब्लुल्लाह है क्योंकि कुरान में कोई रद्द बदल नहीं है हदीसों में भी बहुत से अख्तलाफात हैं लेकिन कुरान और जितने भी फ़िरक़े हैं मुसलमानों के सारे फ़िरक़े कुरान करीम पर मानने में मुत्तफ़िक़ हैं किसी फ़िरक़े का जो है ना इख्तलाफ नहीं है कुरान के बारे में लेकिन अहादीस के मामले में अख्तलाफात हैं तो कुरान जो है ना अल्लाह की रस्सी है और कुरान जो है ना वो कलाम है जो दुनिया के अंदर मुर्दा कौमों को ज़िंदगी बख्शने के वास्ते
और उस जो है रूहानी मंजिलों पर चलाने के लिए और अल्लाह इसकी जिम्मेदारी लिया कुरान करीम की, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, कि मैंने जिक्र को नाजिल किया है और इसका महाफिज इसका हिफाजत करने वाला भी मैं हूँ फरमा अल्लाह। तो बहरहाल जो है कुरान करीम को हफ्ज़ुल्लाह कहा गया और कलमे तैयबा को हफ्ज़ुल्लाह कहा गया। बहरहाल जो है कुरान की बुनियाद पर और कलमे की बुनियाद पर सारे मुसलमान आपस में एक जो है ना रस्सी को यानी अल्लाह की जमात की अल्लाह की किताब को या अल्लाह के कलमे को मजबूती से अगर थमेंगे तो तुम्हारे अंदर तफरीका नहीं पैदा होगा। अगर ये छोड़े तो दुनिया के अंदर हजारों कौमें पैदा हुई मुख्तलिफ रंगों में नस्लों में। अल्लामा इकबाल फरमाए, बुताने लोग खून को तोड़कर मिल्लत में गुम हो जा, न हिजरानी रहे बाकी न तोरानी न अफगान। कौमों के अंदर जो इख्तलाफात पैदा है उसकी वजह यही है, ना उनका कोई जो है ना खुदा है, ना एक कबीला है, ना एक खानदान है। और अलमा अकबाल फरमाए, बाजू तेरा तौहीद की कुव्वत से कभी है, इस्लाम तेरा देश है तुम से कभी है। मान जो है ईरान अरबस्तान ये जो है ना हम मुल्की कौमी इसका जो है ना घुमंड है, हमारा जो है फखर या हमारे को जो नाज है वो नाज किससे है, मुसलमान होने पे है। ये सहाबा इकराम भी यही जो है ना नाज किए और अल्लाह भी जो है ना मंदर के वाला आयात में यही जो है ना तस्करा दिलाया, भला तो मुसलमान तुम मुस्लिम, यानी तुम मुसलमान रहो, तुम्हारा नाम होगा सलमान को मुस्लिमिन। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाया कि मैंने तुम्हारा नाम मुसलमान रखा है, मैं तुम्हारा नाम तबलीगी जमात अहले हदीस शिकड़ानवी देवबंदी बरेलवी वहाबी नजदी ये जो है ना अलग अलग जो है फिर ये नहीं बोला अल्लाह ताला, बल्कि तुम्हारा हमारा नाम क्या है कुरान में वहुआ सलमान को मुस्लिम। और सारे फिर इस बात पे भी मुतफिक है कि हर जो है ना फिरका अपने आप को पहले मुसलमान बोलता और बाद में जो है ना उन्हें तब्दील की, जो भी है ये बात गलत है। अहले हदीस हो या अहले कुरान हो अहले तशरी हो ये जो भी है मुसलमान होने के बाद का रकम है, लेकिन जो है आज क्या करें मुकदम अपने फिरके के टाइटल को बनाए और मौका जो है ना आखिर में मुसलमान इस्लाम पहले हजरत क़िबला ने फरमाया। अगर ये ज़माने में बाप अल्लाह भी अगर मस्जिद में आया आके बोला कि मैं जो है ना कुछ इस्लाम के बारे में बयान करना चाहता हूँ मस्जिद बोला तो उससे पहले पूछेंगे अगर तेरा फिरका कौन सा, अरे मैं जो है मुसलमान हूँ भाई क्योंकि अल्लाह का जो है अल्लाह का नाम मुस्लिम भी है, सलामुल मुमिनुल मुहिमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर, सलाम जो है सलाम मुस्लिम से है ना, तो अल्लाह का नाम सलाम भी मुस्लिम भी है मोमिन भी है। तो जब नहीं नहीं मैं मुसलमान हूँ मैं बयान करने के लिए आया हूँ, ना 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 जी मुसलमान हो गया तुम अहले हदीस है क्या तुम, अरे नहीं मैं अहले हदीस नहीं हूँ, अहले हदीस नहीं है तो बयान नहीं कर सकते, मुसलमान हुए भी तो काफ़ी नहीं है अहले हदीस होना। अगर तबलीगी जमात की मस्जिद में गए वहाँ पर कि भाई जो है मैं मुझे अल्लाह रसूल की बात सुनाना चाहता हूँ, हालांकि अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता वमन अज़लम मिम्मन मना मसाजिदल्लाह अन युज़्कर अल्लाह, यानी जो है उससे बड़ा जालिम कौन है जो अल्लाह की मस्जिद में अल्लाह के जिक्र से रोके। अल्लाह की मस्जिद में अगर कोई जिक्र करने के लिए आया अल्लाह का वास्ता देकर तो उससे जो है सुनना जो वाजिब फर्ज है दीन की बात सुनना, लेकिन जो है इख्तलाफात ऐसे बना लिए कि खुद जो है ना खुदा से उतर के आए, खुदा क्योंकि आजमाने के लिए आता ना, मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में भी अल्लाह जो है अपने नेक बंदों को आजमाने के लिए आया, कैसे अपने नेक बंदों को आजमाने के लिए आता अल्लाह, बिलफर्ज जो है ऐसा हुआ भी तो अल्लाह से भी पूछेंगे कि तुम्हारा फिरका क्या है। तो इतने जो है ना सख्त तो अल्लाह ताला ये फरमा रहा है कि तुम जो है वातसिम बिहदिल्लाह जमीअन, तुम एक दूसरे को अपना भाई मुसलमान समझो। और सहाबा इकराम के अंदर नज़्मुल्लाह यही था, पढ़े जो कलमे तैयब उसको अपना भाई समझते, जो कलमा पढ़ा वो अपना भाई, और वो मौजूद थे ज़माने में मुसलमान होकर और तुम खार हुए तारीख खुरा होकर, सिर्फ मुसलमान होकर उन्होंने जो है मौजूद थे खबरों का गालिब आए और कुरान करीम से जो है ना दूर हुए तारीख कुरान हो गए, जिसकी वजह से क्या हुआ कि हमारा नज़्मुल्लाह क्या है, हमारा मकसद क्या है, हमारा काम क्या है, इसको भुला दिया। तो महाराज जो है यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वातसिमू बिहब्लिल्लाह,
अल्लाह की हकीकत जो है ना, अल्लाह की रस्सी है कि कलमा गो जो है उसको अपना भाई समझो। ला सुन्नी ला शिया, कोई सुन्नी नहीं, कोई शिया नहीं, कोई देवबंदी नहीं, सब जो है उस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती है। और उस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि ला तुकफिर अहले क़िबला, जो हमारे जो अहले क़िबला है, अहले क़िबला कौन है, अहले क़िबला मतलब क़िबले वाला, यानी वो मुसलमान ही है जो क़िबले का जो है पासबान, जो काबतुल्लाह की अल्लाह के कलाम की जो अजमत जो है अपने सीने में रखता है वो मुसलमान। तो अगर ये आज मौजूदा ज़माने के अंदर मुसलमानों में अगर ये रूह पैदा हो कि हर मुसलमान कलमा को हमारा भाई है, तो दुनिया के हज़ारों इख्तलाफात ख़त्म हो सकते। और मुसलमान ऐसे मुतहरिक, सिर्फ मुसलमानों का इतिहाद ही ये दूसरों के लिए बहुत बड़ी ताकत है, दूसरों की मौत है दूसरे मानों की। सहाबा इकराम क्या था, इतिहाद ही था, कौमों के लिए मौत है मरकज से जुदाई, कौमों के लिए जो है मरकजियत से अगर दूर हट गए तो वो सबसे बड़ी मौत है। वाबिस्ता रहे शिद्दत से उम्मीदें बहार, कौमों के लिए मौत है मरकज से जुदाई, वाबिस्ता हो खुदी तो वाबिस्ता रहे खुदी तो खुदी क्या खुदाई, यानी जो है ये मरकज से अगर जुड़ा रहा तो वो जो है खुदाई है, इतनी बड़ी ताकत है जमात के अंदर। तो बहरहाल यहाँ पर जो है इख्तलाफात की वजह से आज एक दूसरे जो है दो डेढ़ इंच के मस्जिदें जो है ना अलग अलग बना दिए, जिसकी वजह से रुतवाई और नादारी है। अल्लामा इकबाल फरमा के मुंशियत एक है इस फॉर्म का नुकसान भी है, हरम पाक भी, अल्लाह के कुरान भी है, कुछ बड़ी बात भी होते जो मुसलमान भी है। सबसे बड़ी दौलत यह है इस्लाम के अंदर कि इतने फिरके होने के बावजूद भी तमाम जो है ना फिरकों का क़िबला एक है। और खुदारंद है मौजूदा दौर के हालात को रख के बताएं कि आए मुसलमान हो ये गैर अकवान हिंदुस्तान के अंदर ही हिंदू लफ्ज हिंदू कोई मजहबी नाम नहीं है, एक जो है जुग्राफियाई नाम है, हिंदुस्तान का नाम हिंदू है, हिंद है, वो हिंद की वजह से हिंदू मजहब है। सिर्फ हिंदू के नाम पर सारे जो है ना गैर कौम के लोग एक हो गए, जिनका खुदा एक नहीं, 33 करोड़ दुर्गा के मानने वाले, जिनकी किताब एक नहीं, 4 वेद 6 शास्त्र 18 कुरान गीता और उपनिषद, और जो है ना कई जो है चंडाल चौकड़ी जो है ना काले ज्ञान, हज़ारों जो है ना मकतब फिक्र हैं, हज़ारों ख्याल हैं, हज़ारों किताबें हैं, कोई किताब एक नहीं, दीन एक नहीं, उनका नबी एक नहीं, लेकिन सिर्फ जो है इस्लाम की दुश्मनी में या इस्लाम के खिलाफ सारे ताकतें जो है इकट्ठा हो गए मुसलमानों के खिलाफ। तुम्हारे को क्या हुआ, हमारा अल्लाह एक, कुरान एक, नबी एक, खिबला एक, ऐसे 700 उसूलात हैं, 700 उसूल हैं जिसमें जो है मुसलमान मुतसिम है। लेकिन चंद जो है ना जुजवी मसाइल में फ़ुरूई मसाइल, बुनियादी मसाइल नहीं है। बुनियादी मसाइल जैसे नमाज है, कुरान है, रोज़ा है, हज है, ज़कात है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान है, अंबिया पर ईमान है, ये बुनियाद है, ये बुनियाद में किसी का जो है ना इख्तलाफ नहीं है। लेकिन चंद जो है खुली मसाइल की वजह से एक दूसरे से दूर है। तो अल्लाह ताला ये फरमाना कि जो है वातसिमु बिहब्लिल्लाह, यानी अल्लाह की जो रस्सी है कुरान करीम या कलमे तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की दुनिया से तुम एक हो जाओ, जिनका क़िबला एक नहीं, जिनकी किताब एक नहीं, वो एक हो गए, तुम्हारा क़िबला एक, दीन एक, इस्लाम एक, और जो है ना नबी एक, तो तुम जो है ना क्यों एक नहीं होते। तो ये बात जो है अल्लाह अकबाल भी फरमा मुझसे एक है कौन का नुकसान है। तो बहरहाल जो है यहाँ पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर मुसलमान मौजूदा दौर में कलमा गो को, हर कलमा गो को अपना अगर भाई बोले और उसको जो है ना अपने सीने से लगाए, तो सारी दुनिया में जो है ना इनकलाब बर्पा हो सकता। ये इख्तलाफ को देख के बाद जो है अल्लाह ताला ने यहाँ तक के फरमा बाद शोरिश परस्त और जो है ना चर पसंद जो इस्लाम के खिलाफ हैं, उन्होंने अपने ख्याल में इस्लाम का नऊज़ बिल्लाह जो है ना जनाजा पढ़िए कि ये क्या है, जो है चंद धक्के मारे तो चले जाते हैं, ख़त्म हो जाते। एक मरतबा हज़रत आलम जो है फरमा ये बहुत से यहाँ पर ऐसे आर्या समाज के पंडित थे, आर्या समाज में जो पंडित था उन्हें जो है ना ऐलान करे कि मैं मुसलमान होना चाह रहा हूँ, कौन है हमारे को मुसलमान करने के बाद चाहो। तो अब जो है फिरके वाले गए पहले ऐसी जमात वाले, अब जाने के बाद उन्होंने पूछा कि क्योंकि वो ऐसा आलिम था, उन्हें आलिम खारी हाफिज
हाफिज है कुरान, तू ने आजाद समाज पंडित है मगर कुरान का हाफिज है, क्योंकि जो है मुसलमानों के आलिमों को पकड़ने के बाद शैतान भी बहुत बड़ा आलिम था, नहीं सारे जो है ना मलाया का नहीं देता था, बहुत बड़ा आलिम था लेकिन अल्लाह के अल्लाह के परमाने को मुखा लिखा। तो ऐसा आज भी दुनिया के अंदर बड़े बड़े दुश्मनान इस्लाम इस्लाम की सूरत में जो है ना चुपके बैठे थे, लिबास के खिद्र में हजारों रहजन भी बोलते हैं, जमाने में जीना हो तो पहचान पैदा हो, अगर जो है जीना है काफिल कुछ जीने का हक नहीं है दुनिया में, काफिल कभी जिंदगी नहीं गुजार सकता, जो नसीब नसीब फराज से जो है ना वाकिफ नहीं है और मैं जो उर्दू के जवान से जो वाकिफ नहीं है उन्हें रहबरी नहीं कर सकता। बहरहाल यहाँ पर जो है उन्हें बुलाया पहले हदीस जमात के है कि हम जो है आप ऐलान करें मुसलमान होने के वास्ते, हम मुसलमान करने के वास्ते आए। ऐसा आजा बैठे बैठिए आपका फिरका कौन सा आपका, अरे हम जो है अहले हदीस हैं, अहले हदीस हैं तुम तो पक्के काफी है, अहले सुन्नत वल जमात का फतवा है कि तुम जो है ना काफी है खारिज इस्लाम है, तुमको अगर कोई मुसलमान समझा काफी नहीं बोला तो उन्हें निकाले। अब पहले जो है तुम मुसलमान हो क्या हो, तुम्हारे मुसलमान है तुम्हारे मुसलमान नहीं समझे, अब मैं मुसलमान हुआ तो अब मेरे मुसलमान होने की क्या गारंटी है, तुम पहले मुसलमान हो जाओ बाद में मेरे को मुसलमान कर। अब सुन्नी जमात के लोग गए और जाने के बाद जो है अहले हदीस का फतवा रखा था हमने, या अहले हदीस वाले तुमको बोले बिद्दती काबिर है, ये तो जो है ना मुसलमान हो ही नहीं सकते, बुतपरस्त है, इनका जो है ना फातिहा का खाना हराम, इनसे रिश्ता हराम, इनसे नाता हराम, ये सब तुम्हारे बड़े बड़े आलिमा लिख के रखे हुए हैं, पहले तुम मुसलमान हो गया हो बाद में मैं मुसलमान बनो। ऐसा जो है शिया जो सुनियों का फतवा, सुनिया जो शिया का फतवा, अहले हदीस है तो अहले कुरान का फतवा, तबली जमात है तो दूसरों का फतवा, एक दूसरे के फतवे सामने रखने वाला कोई है तो मेरे को मुसलमान करने वाला, तो आप जो है चार सुनत लेके जाएंगे। तो इसलिए जो है अल्लाह ताला ये फरमा रहा है कि हबलुल्लाह जो है ना कलमे तैयब को बुनियाद बनाकर जो करना वो मुसलमान हुआ हमारा भाई, चाहे वो किसी भी समय रहे वो हमारा भाई है, क्योंकि जो है हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए एक सतक तरफ सतकलाओ उम्मती सबा तलासी में फिर खतर, यानी जो है मेरी उम्मत में 73 या 73 फिलखे होंगे, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे कि मेरी उम्मत में होंगे, तो फिरके होने के बावजूद भी वो आपकी उम्मत है, और हर फिरका जबकि वो मुसलमान कहने से राजी है, उन्हें खुद को मुसलमान कह रहा आपको क्या हक हासिल है भाई उसको काफिर बनने का, मैं कुछ है कलमा पढ़ के मुसलमान हो गया, मैं अपने आप को मुसलमान हुजूर का उम्मत ही समझ रहा हूँ, हुजूर का ईमान रख रहा हूँ, आप कौन है मेरे ईमान को तोड़ने वाले। तो इस तरह जो है ना हर फिरके वाला ये दावेदार है कि आप मुसलमान हैं, अरे कोई आम आदमी जो है मुसलमान होके अगर उन्हें ऐलान कर दिया तो हम उस पर यकीन कर लेते कि चलो इन्हें चलो मुसलमान हो गया, ईमान वाला हो गया, इस्लाम में दाखिल हो गया, और एक पूरी जमात जो है वो इस्लाम का ऐलान करी, बल्कि ऐलान ही नहीं बल्कि इस्लाम पे अमल पैरा है, कोई फिरका ऐसा नहीं है जो इस्लाम के उसूल पे जो है ना अमल पैरा नहीं है, और तमाम जो है मुसलमान हज को जाते, तो क्या सिर्फ जो है ना वहाँ की जमात के लोग भी हज करके हज करने के लिए जाते हैं वहाँ पर अब्दुल वहाब नजदीकी जो है ना उसके फिरका चल गया उसका जो है ना तरीका चलता और उनकी जो है ना हुकूमत है वही लोग वहाँ पर हज को जा रहे, दूसरे नहीं जा रहे, शिया सुन्नी सब जा रहे और सब कुछ जो है ना हज को बुला रहे, तो सब कुछ जो है ना हज को बुला रहे और सब जाके हज करें हज हो रहा नहीं हो रहा, तो काबतुल्लाह के पास जाकर सारी दुनिया के मुसलमान ये गवाही दे रहे कि हम सब जो है ना मुसलमान हैं, 30 लाख जो है इसका जो है ना 30 लाख मुसलमान है बैतुल्लाह में जाके फर्जंदा ने खुदा जो है ना वहाँ पर अल्लाह के घर में जाकर हज किए, तो सबका हज यानी सारे जो मुसलमान है तस्वर करके सारी दुनिया के जो है ना अखबार आपने हर फिरके वाले जो है ना ये बात छापते, तो इस बात से जो है ना हर मुसलमान ये तस्लीम कर रहा कि हमारे जो है काबतुल्लाह में जो गए 30 लाख सब मुसलमान है, तो फिर यहाँ आने के बाद उनको जो है ना काफी क्यों बोले, इनको अपनी जो है ना तेरी नज़र से क्यों देख रहे। अलमा अकबाल समय वायदे तंग नजर ने मुझे काफिर जाना और काफिर यह समझता है मुसलमान, ये वायदे तंग नजरी है जो एक मुसलमान को जो है गलत समझे, अल्लाह का फरमान ऐसा नहीं है,
حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یدخلون فی دین اللہ، فوج اللہ اسلام میں داخل ہے، اس میں کئی جو ہے ایسے دشمنان بھی تھے، اسلام کے خلاف جو ہے شورشیں کرنے والے بھی تھے، لیکن جو ہے سارے سب جو ہے نا اللہ تعالیٰ مسلمان، فوج در فوج جو ہے اسلام میں داخل ہے. تو تمہاری ذمہ داری یہ ہے کہ تم جو ہے اسلام کے خادم ہے، تو اسلام میں فوج در فوج داخل کرنے کا حق تمہارا ہے. اسلام سے خارج کرنا کسی عالم کی جو ہے نا ذمہ میں نہیں دیا اللہ، یا خود سنا فی دین اللہ ایک افواج کا جو ہے نا کام ہمارا نہیں ہے، بلکہ اسلام میں داخل کرنا ہے فوج در فوج. اور صحابہ کرام یہی کام ہے، محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، وہ آپس میں رحم کرتے، وہ حلقہ یاران تو بریشم کی طرح نرم، رز میں حق و باطل ہو تو پورا دیں، یعنی اپنے بھائیوں پہ ایسے رحم دل ہے کہ گویا کہ جو ہے نا ریشم بنے ہوئے اتنے نرم ہے، اور باطل کے لیے جو ہے نا پورا دیں. لیکن آج مسلمانوں کا پس منظر کیا ہے، انہوں آپس میں ایسے سخت، مسجد میں آ جاؤ جنگ کس سے ہوئی بولے تو مسلمان ہوتے، شیعوں کی مسجد پر سنی بم ڈال، سنیوں کی مسجد پر شیعہ جو ہے نا بم ڈال، یہ کیسے جو ہے نا ہر اپنے ہی مذہب پہ اپنے ہی خنجر سے جو ہے نا آپ خودکشی کر رہے ہیں. تو یہ جو ہے سیوا نہیں ہے، صحابہ کرام کا رسول ہے یہ نہیں نا، بلکہ پڑھے جو کلمہ طیب اس کو اپنا بھائی، جو کلمہ پڑھے اور جو اسلام ہے اس کے لیے جان دے دے. کیسی محبت تھی صحابہ کرام کی، آج کی محبت کہاں گئی مسلمان میں؟ اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ ساری دنیا کے مسلمان ایک جسم کے معنی ہے، جسم کے کسی حصے پر اگر مار لگے تو سارا جسم اس کا احساس کرتا، ایسا دنیا کے کسی بھی علاقے میں اگر مسلمانوں کو تکلیف ہو تو ہر جو ہے دنیا کے کونے میں رہنے والا مسلمان اس کا درد محسوس کرے، اگر یہ نہیں ہے تو انہیں جو ہے نا بےغذا بےغیر ہے. اسلام ایک جسم کے معنی ہے. تو یہ چیز جب تک کہ مسلمانوں کے اندر اپنائیت نہیں پیدا ہوتی اور اپنوں سے محبت نہیں پیدا ہوتی، تو جب ہمارے میں اختلاف ہے تو ہمارے دوسروں دوسروں تک کیا پہنچ جائیں گے؟ تو بہرحال جو ہے قرآن اور حدیث یہ نہیں سکھایا، یہ مسلمان اپنے ہاتھوں سے جو ہے نا ایسا کر لیے، فرقے بنا لیے. اور اللہ تعالیٰ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے پاس جن لوگوں نے اپنے جو ہے نا فرقے الگ الگ بنا لیے اس سے آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے. اور اسی بنا پہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لست لست منی ولست منہ، نہ وہ مجھ سے ہے اور نہ میں ان سے ہوں. یعنی جو ہے ایسے جو مسلمانوں کے اختلافات میں جو پڑے ہوئے ہیں ان میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کار فرما نہیں ہوتی، کیونکہ آپ جو ہے تمام امتیوں کو چاہنے والے ہیں. کیا جو ہے سنی جماعت میں عاشق رسول ہے، دوسری جماعت میں نہیں ہے، ہر جماعت میں اسلام کے لیے اللہ رسول کے لیے جان دینے والے ہیں. آج جو ہے فسادات ہو رہے ہیں، ہر دنیا کے ہر جگہ جو ہے نا فسادات ہوتے، کافروں کے حملے ہو رہے ہیں، کون مر رہے؟ صرف ایک جماعت والے مر رہے کیا؟ گجرات میں اتنا بڑا فساد ہوا تو کیا وہاں پر صرف جو ہے نا سنی جماعت والوں کو مارا گیا، یا تبلیغ جماعت یا اہل حدیث والوں کو مارا گیا؟ جو بھی مسلمان، صرف نام دے کے مسلمانوں کو قتل کیا گیا، نام دے کے مسلمانوں کو اذیت دی گئی. یہ اسلام کے نام دے والے، اور تم جو ہے نا مسجد میں بیٹھ کے تھپے لگا دے رہے کہ جو ہے نا سنی پورے کافر یا پورے کافر، کیا ہنگ لگی نا پھٹکڑی رنگا ہے چوکا، کچھ محنت تو نہیں لگی. یہ کافر کو جو ہے نا اسلام میں لانے کے لیے کتنے جو ہے نا پاپڑ بیلنا پڑتا ہے، کتنی مصیبت والی جائے گئے تو معلوم ہوتا، بانس کو بچے کا درد کیا معلوم ہے، بانس عورت ہے بچے کا درد معلوم ہوتا، ایسا کبھی تبلیغ لے کر جا کر کبھی کافروں نے مصیبت دے اٹھائے اور بھائی بٹھائے ہزار مسلمانوں کو کفر کا فتوا دے دیے، کیا جو ہے نا منہ بتائیں گے اللہ. یہ سب سے بڑی رسوائی ہے اور سب سے بڑا جرم، ناقابل معافی جرم اگر مسلمان میں ہے تو کلمہ پڑھتے ہوئے کلمہ کو مسلمان کو کافی بولا ہے، سب سے بڑا جرم ہے اسلام. اور اس سے جو ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کا کلام انتہائی طور پر جو ہے نا روکا کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمانوں کے زبان اور ہاتھ سے اس کو جو ہے نا وہ مسلمان اس وقت تک مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک کہ جو ہے نا وہ اپنے ہاتھ اپنے بھائی سے اپنے بھائی کو جو ہے نا نقصان نہ پہنچائے، اگر نقصان پہنچائے تو مسلمان نہیں ہو سکتا. یہ حدیث ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اور اس بنیاد پر جو ہے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ جنگ میں ایک کلمہ پڑھتے ہوئے انسان کو جب قتل کیے تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ آ کے جو ہے نا شکایت کی، یا رسول اللہ خالد بن ولید کلمہ پڑھتے ہوئے تو جو ہے نا قتل کر دیے، تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک سرخ ہو گیا. آپ بلائے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ کو، آپ پوچھے کہ یہ جو ہے یہ کلمہ پڑھتے ہوئے انسان کو کیوں جو ہے نا قتل کرے؟
तो खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, या रसूल अल्लाह ज़बरदस्ती से फरमाते हैं। तो आप फरमाते हैं हदीस के अल्फाज है, आशक का कल्बी, क्या तुमने जो है उसका कल्ब चीर के देखा कि वो जो है दिल से पढ़े थे या जबान से पढ़े थे? जबान से इकरार कर दिया, कदम है जिसमें महाजिबा अल्लाह जो है वल्लाहु अलीमुन बिज़ाति सुदूर, दिलों का जहन वाला अल्लाह, अल्लाह जो है ना उनका महासिब है, तुमको जो है ना महासिब बना के नहीं खड़ा करा। ईमान तोड़ने के बाद जब सहाबिया रसूल जो है ना और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के कानों से ये फरमाए और तुम जो है ना अपने हाथ से फैसला लेके बैठे कि वो जमात वाले काफिर है, फला जमात वाले मुर्तिद है, तो ये जो है ना इस्लाम की गिराबंदी नहीं है। और एक जगह समय शिराजा हुआ उम्मत मरहूम का अवसर, अब तू ही बता तेरा मुसलमान किधर गया। कहा जाना मुसलमान है जो है ना सादा दिन मुसलमान है, वो ऐसे फिरके में जाना, ये फिरके में गए तो वो फिरके वाले काफिर, वो फिरके में यूँ गए तो उनके ने हकाम है, उनके जिनके पास हकाम है। तो अपने एक सादा दिन मुसलमान जाएगा कहाँ पर? अगर इस नजरिए से देखेंगे दुनिया में कहीं मुसलमानों का इस्लाम का प्लेटफॉर्म है ही नहीं। लेकिन जो है ये उलमा के तासुब की पट्टी अगर हटा दिए सारी दुनिया में मुसलमान है, क्योंकि हर जो है जमात वाला ये दावेदार है कि हम मुसलमान हैं, तो सब मुसलमान हैं और इनकार हरे पूजे कुछ से। आप किसी दिल से वाले बोले तुम काफिर है क्या? उन्हें नहीं बता, हरे जो है मुसलमान का दावेदार है। तो बहरहाल जो है ये हब्लुल्लाह अल्लाह की रस्सी से मुराद जो है कुरान और कलमे तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह को हर जमात जो है पकड़ी दी है और कलमा को और रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मन काला ला इलाहा इल्लल्लाह फरमाया। जो कलमे तैयबा का जो दिल निकलने वाला जो पढ़ने वाला है वो जन्नती है। कुल ला इलाहा इल्लल्लाह फरमाया जन्नत, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह और दाखिल हो जाओ जन्नत। और हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का फरमान है, किसी मुसलमान में अगर 99 हिस्से कुफ्र है और एक हिस्सा ईमान का है तो उसको अपना भाई समझो। तुम ईमान को देखो, हम मामूली जो है भैंस लेके आ रहा आपको, भैंस लेके आए तो जो है ना और क्या करेगी बात से लगता आप बोले तो लोग गोबर देने लगे तो आप बोलते बोलते भैंस जो है दूध के वास्ते लाए। एक जानवर के अंदर खूबियाँ देख रहे, खराबियाँ देखे। एक और जो है ना बैगन काट के बैठ के आधा जो है ना उसके अंदर कील लगा हुआ है तो वो आधा काट के फेंक के जो आधा अच्छा है वो जो है ना पकवान में डाल दे। एक औरत को इतनी अकल है और इतने जो है ना मुसलमान आलिम उलमा जो है ना कुरान के और हदीस की जो है ना पढ़ने वाले होकर उनको जो है ना यह इम्तियाज नहीं है कि मुसलमानों के अंदर अगर 99 हिस्से जो है ना खूबियाँ हैं, एक हिस्सा अगर बुरा है तो उसको निकाल के खाद करके फेंक दे। तो ये दानिशमंदी नहीं है, इख्तलाफ हर जमाने में होता था, सहाबा इकराम में भी इख्तलाफ था, इख्तलाफ राय था, लेकिन इख्तलाफ की वजह से उसने भी कहीं सलाह क्यों फरमा कि इख्तलाफ उम्मत रहमतुल, मेरी उम्मत का इख्तलाफ रहमत का बायस है। और जो सबसे बड़ी खूबी यह है कि 72 फिरके होने के बावजूद इस्लाम ही में जाना रहे थे और इस्लाम ही में पढ़ रहे और इस्लाम ही में इस्लाम में ही जो है ना ध्यान देते रहे। वरना दूसरे कौमों को और दूसरे जो है ना मजहबों को अगर आप देखेंगे तो उनके जो है टुकड़े टुकड़े उनके नामों निशान दाखिल दे रहे, कैसा जो है इतिहास अल्लाह ताला की कैसी निगेबानी है इस्लाम में। तो बहरहाल जो है इस पर मुसलमान अगर गौर करेंगे तो मौजूदा दौर के अंदर जो फसादात मुसलमानों के अंदर जो इंतशार पैदा हुआ है, यह इंतशार का जो है ना सबाब हो सकता, इख्तलाफात दूर हो सकते, हजरत को अपने गले से लगाएंगे। तो मैं तो जैसा जो है गुजरात के अंदर जैसा मारा गया तो वहाँ पर हर जमात वाले को मारे, तो हर एक जो है ना और दर्द भी जो वहाँ तो मरे ही मरे लेकिन सारी दुनिया के मुसलमान, हर जो है ना फिरके वाले, हर मकतबे फिक्र वाले सब जो है ना उनके उनकी जो है ना मजलूमियत में और उनकी जो है ना गम में शरीक रहे। और यही नहीं बल्कि जो है ना लाखों करोड़ों रुपये फंड जमा करके बैठे, हैदराबाद में जो है ना दिलीप फंड का जो है मुसलसिल जो है ना इदारा कायम हो गया, गुजरात को जो है ना मजलूम मुसलमान हो गए। क्यों भाई? हर फिरके वाला दिया चंदा उसमें, जब याद नहीं आया कि सुन्नी जो है ना वो काफिर है, शिया या शिया काफिर है, या अहले बैत काफिर है, या बोहरे इस्माइलिया काफिर है, ये जो है ना इनको नजर नहीं आ, सब जो है ना फंड दे दिए, लाखों रुपए दिए और वहाँ पर जाके तस्लीम करे। तो क्या समझ के दिए? मुसलमान समझ के ही दिए ना। एक साहब जो है क्या भाई, मैं जब ये मस्जिद पे जो है बातचीत करा कि भाई हर कलमा को मुसलमान हमारा भाई है, इख्तलाफ अगर उसके अंदर है तो हम जो है ना उसकी इस्लाह करना है, अगर तुम मजहब से ही निकाल के फेंक दिए तो इस्लाह का भी हक नहीं रखे। आपके घर में अगर है तो आप जो है ना उसको सुधारिए, जब घर से ही निकाल दिए तो आपको जो है ना सुधारने का हक भी हासिल नहीं होगा। तो इस तरह जो है
हमारे जो है ना मुसलमान के अंदर कुछ ना कुछ कमजोरियाँ होते जरूर है, लेकिन आज जो है ना उनको चंदा दिए क्या समझ के दिए? मुसलमान समझे जब तो जो है ना चंदा भेजा ना तो उन्हें तासुर में आएगा क्या बोले नहीं है हम उनको मुसलमान है समझ के नहीं दिए चंदा, इंसानियत की हमदर्दी में दिए। तो मैं पूछा फिर जो बाबा जी मस्जिद सोच रहे मस्त जो है ना आर एस एस के बजरंग दल के विश्व हिंदु परिषद के वो लोग अभी मर गए थे, उनके भी सीधा जो है ना देवा बन के बैठे थे, उनको किताब भेजा है चंदा। अब जो है ना जाती बैठ गए इंसानियत है ना भाई, वही जो है ना आपको मजा मिला से कुछ भी वो नहीं रहना, आपको खैर नहीं रहना इंसानियत बोले तो सबको रहना। फिर जो है ना वहाँ क्यों नहीं दिए और यहाँ क्यों दिए? तो आज जो है हमारी जबान बंद कराने के वास्ते या जो है ना तासुब में आके बोले, लेकिन जो है तुम्हारे देने का मकसद यही था कि वो मुसलमान है नहीं, तो इस तरह जो है क्योंकि हर मुसलमान ये तस्वर करता और वो जो लोग जान लिए इस्लाम के लिए खट गए गला कटा लिए अपना, लेकिन इस्लाम नहीं छोड़े, कैसी मोहब्बत इस्लाम हो गया वो हैनबीज होंगे शिया हो गया कोई जो है जमात के होंगे या बराए नाम जो है ना मुसलमान होगा, लेकिन जो है जब आ जाए इस्लाम पे और मुसलमानों पे तो उन्हें अपना गला कटा लिए शरीर रखना इस्लाम के लिए, लेकिन इस्लाम में जयराम बोले बोले नहीं बोले मुसलमान कटा दिया अपना गला। तो ऐसे जो है ना मुसलमानों को सिर्फ जो है ना फिर के नाम पर अगर तुम जो है ना इस्लाम से खारिज कर लिए तो क्या वो बताएंगे अल्लाह? बहरहाल जो है कुरान और हदीस जो है ना इस बात की इजाज़त नहीं देता कि जो कलमा गोर मुसलमान है उसकी जो है ना अपने से अलग समझे। तो यही जो है ना हबलुल्लाह अल्लाह की जो रस्सी को मजबूत पकड़ने का अल्लाह ताला ने जो इसमें कुरान करीम में जो ऐलान किया है उसका मकसद यही है कि जो कौम कुरान को और कलमे तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह को तकलीफ है उसको अपना भाई समझो अपने गले से लगाओ। तो ये जो है उम्मत जब इतिहाद पैदा करेंगे अपने अंदर मुतहिद होंगे तो ये जो है और ज़रूर जो है इस्लाम। और एक बात यहाँ पर अल्लाह ताला आगे ये भी बयान फरमाया कि यानी जो है ना अल्लाह की नेमत को याद करो। एक मरतबा हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मौजूदगी में जो फटेले दिल है आपस में एक दूसरे के दुश्मन थे जानी दुश्मन और किसी नबी को ऐसी कौम नहीं मिली इतनी शिद्दत पसंद और इतने इख्तलाफ और इतने जाबत ऐसी किसी जो है ना नबी को ऐसी कौम नहीं मिली जो हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी कौम को हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 23 साल के अंदर इतना उनके अंदर जो है ना मोहब्बत और अल्लाह का इश्क ऐसा भर दिए कि वो एक दूसरे के लिए जान देने के लिए तैयार है। यही कुरान का और यही करना तैयार ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का नतीजा था। तो एक अल्लाह ताला फरमाए कि वज़कुरू नेमतल्लाही अलैकुम तुम आदान कि तुम एक मरतबा देख चुके हो उस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कि जो एक दूसरे के दुश्मन थे और जो है ना आपस में जो है ना जंगे लड़ना अपने कबीले वालों का बदला लेना उनका मजहब हो गया था कि हम अगर हमारे बाप दादा का फैसला नहीं लेंगे तो गोया कि हम बुजदिल हैं दुनिया ऐसे ऐसे खतमे खाने वाले हैं। लेकिन वैसी कौम हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला फरमाते हैं कि या रसूलल्लाह आप अल्लाह के फजल से उन पर रहम कर रखे हैं भाई उनको तफद्दम गलीज अल-क़ल्ब लन फज़ल न होती अगर आप रहम दिल ना होते तो ये लोग आपके अतराफ नहीं बैठे। तो इतना रहम और इतनी मोहब्बत हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिखाए कि जो एक दूसरे का खतरनाक दुश्मन है और शदीद जो है ना मोहब्बत करने वाले बन गए। तो जब जो है ना ऐसे जमाने में जब वो मुसलमान नहीं थे हुजूर से जो हुजूर से वैसी जो है ना मोहब्बत नहीं थी दूर दूर थे जब हुजूर से मोहब्बत थी तो ऐसे एक दूसरे के जान देने वाले ऐसे मोहब्बत वाले बन गए। तो क्या आज इस्लाम में रहकर तुम नहीं बन सकते? तुम्हारे अंदर यह इतिहाद नहीं पैदा हो सकता? जरूर जो है ना तुम्हारे अंदर यह इतिहाद पैदा हो सकता है, बस यह है कि तुम अपना दिल वसी करें, तुम एक दूसरे को जो है ना एक दूसरे की मोहब्बत के लिए अपना दिल खाली करें काफिरों के जो है ना उनकी अवभारत करने के वास्ते या उनका एहतराम करने के वास्ते हमारे दिलों में बड़ी जगह है। लेकिन एक कलमा गो हुजूर का उम्मती हुजूर का नाम लेवा उसके लिए जो है ना हम अपना दिल वसी करने के लिए तैयार नहीं है। तो आप जो है ना मुसलमान में कैसा इतिहास लगा? बहरहाल जो है यहाँ पर अल्लाह ताला ये नेमत का तस्करा जो है ना गिना रहा है कि मुसलमान को वज़कुरू नेमतल्लाहि अलैकुम वज़कुरू नेमतल्लाहि अलैकुम
واذكر نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمتي إخوانا کہ تم کو جو ہے نا اللہ نے اپنی نعمت سے تم کو آپس میں بھائی بھائی بنا لیا وہ کنتم علی شفا حفرۃ من النار یعنی وہ لوگ ایسے تھے کہ انتہائی جگہ آگ کے گلے کے کنارے کھڑے تھے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بچا لیا تو ایسا تم بھی جو ہے یہ تو گھر میں گرنے والے مسلمان ہیں فرقوں کی جو ہے نا شدت میں اور فرقوں کے اختلافات میں اتنے جو ہے نا شدید ہو گئے گویا کہ آگ کے گلے جو ہے نا کنارے بیٹھے گئے ہیں بچانا جو ہے یہ فرمائے کہ اس لیے اللہ تعالیٰ آگے تذکرہ کرا ہے کہ وہ تک ممکن محمد یا دونوں کر سکتا ہے کوئی ایک ایسی جماعت ہو جو ہے برائیوں کو جو ہے نا روک کر اچھائیوں کو جو ہے نا عمل کرے اور مسلمانوں میں اتحاد پیدا ہونے کی واحد جو ہے نا دلیل یا واحد راستہ یہی ہے کہ مسلمان ایک ایسی جو ہے نا امت بنے جو برائیوں کو مٹانے والی ہو اور اچھائیوں کا جو ہے نا عمل کرنے والی ہو اس میں جو ہے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے اتحاد کا نقطہ اس کی بنیاد یہ رکھا ہے کہ تبلیغ اسلام تمہارا جو غصہ ہے تمہاری جو شدت ہے وہ کافروں میں نکلے مسلمانوں میں نہیں جب کافروں میں تمہارا غصہ تمہارا غضب جیسا محمد رسول اللہ و نسین ماؤ اشدا والکفار روح ماؤ بہن اشدا والکفار ہم کافروں میں ہونا چاہیے کفر کو مٹانے کے لیے ہونا چاہیے نہ کہ جو ہے نا آپس کے مسلمانوں کو پھاڑنے کے لیے نہ کہ آپس کے مسلمانوں کو جو ہے نا ختم کرنے کے واسطے یہ جو ہے تبلیغ اسلام کا جذبہ اور تبلیغ کی طرف جب مسلمان مڑیں گے اور ہر مسلمان کا یہ جذبہ ہے کہ ہمارا دین پھیلے ہمارا دین دنیا کے کونے کونے تک پہنچے ہر جماعت اسی کوشش میں جو ہے نا جماعتیں بنی ہوئی ہیں ہر جماعت کا یہی درد ہے کہ ہمارے آقا کا لایا ہوا دین ہمارے اللہ کا دین ہر جو ہے نا کچے اور پکے گھر میں پہنچ جائے ہر ایک کا جذبہ ہے تو یہ جو ہے نا تمام کا جو متفقہ جذبہ ہے اس جذبے کو مد نظر رکھ کر جو ہے نا ایک جماعت ایسی ہو کہ ان کو جو ہے نا تبلیغ اسلام کے لیے تحریک دلا ان کے اندر جذبہ پیدا کر تو حضرت عالم جو ہے اسی منشے کو اسی نظریے کو سامنے رکھ کر مسلمانوں میں جو ہے تبلیغ کا جذبہ ہندوستان کے 33 کروڑ جوان کے اندر اسلام کی تبلیغ کرنے کے لیے سب سے بڑی خوش نصیبی اور خوش قسمت یہ ہے یہاں کے مسلمانوں کی کہ یہاں کے غیر قوم کی کتابوں میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ہے ویزوں میں آپ کا نام احمد لکھا ہوا ہے قرآن میں محمد لکھا ہوا ہے مکے کا تذکرہ ہے مدینہ کا تذکرہ ہے تمام پہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نشانات یہاں تک کہ برا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو معراج میں جس سواری پہ بیٹھ کے جائیں گے اس کا نام کامد البرا جو اس کا نقشہ لگ یہاں کے کتابوں میں اترا ہوا ہے اس کا نام لکھا ہوا ہے احمد تو پنجم دام مرتب سے جاگ رہا اہم سری واج میں اتنا سے منندر ملے چاچا نے سمند کہا محمد تک کیا تھا شاہ کتنا بڑا جو ہے نا کام مسلمانوں کے سامنے ہے لیکن جو ہے اتنا بڑا کام سامنے رکھے یا آپس میں جو ہے کٹیا میں پھوٹ پھوٹ سے بیٹھے گئے مسجدوں میں لڑتے جگہ سے بیٹھے گئے تو بہرحال جو ہے یہ کام جب سامنے آ جائیں گا تو سارے جو ہے نا مسلمان متحد ہو دے الحمد للہ آج جو ہے یہ جذبہ مسلمانوں کے اندر پیدا ہو رہا لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ جو ہے فرقے کے دائرے میں رہ کے محدود جو ذہنیت بنا لے کے بیٹھے ان کو جو ہے نا وسیع نظریے والے بننا ہے اگر یہ وسیع نظریے والے بنیں گے ہر ایک کو اپنا بھائی بولیں گے ارے بھائی جب جو ہے تھاٹ سے ہندوستان میں کتنے مسلمان ہیں کسی بھی مسلمان سے پوچھو آپ کتنے ہیں بولے تو نے 30 کروڑ 35 کروڑ جب مسلمان گورنمنٹ تو جو ہے 15-20 کروڑ بتاتی مگر میں 30 کروڑ اب ان سے پوچھے کہ تم جو 30 کروڑ بڑھے کیا پورے وہاں بھی ہے کیا یا پورے 30 کروڑ جو ہے سنی ہے یا شیعہ ہے نہیں سب کو ملا دیتے جب شیعہ بھی ملا دیتے سنی بھی ملا دیتے سب کو ملا دیتے اور جب جو ہے نا فرقے کی بات کرنے کا وقت آیا تو پھر جو ہے نا سن کے سوا کوئی مسلمان نہیں اہل حدیث کے سوا کوئی مسلمان نہیں تبلیغی جماعت کے سوا کوئی مسلمان نہیں چکرا نبی کے سوا کوئی مسلمان نہیں یہ جو ہے تنگ نظری ہے تمہاری فطرت سے یہ گواہی نہیں کہ ہر کلمہ پڑھنے والا آقا کا غلام وہ ہمارا بھائی ہے لیکن یہ تعصب اور نفرت کی وجہ سے ہم ایک دوسرے سے دور ہے اگر یہ تعصب ہٹائیں گے ہمارا دین تو یہ ہے کہ ساری دنیا کے انسانوں کو ملانے والا جامع الناس ساری دنیا کے انسانوں کو ملانے کے لیے اللہ جامع الناس اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا رحمت للعالمین سارے عالمین کی رحمت تو بہرحال جو ہے مسلمان متحد اگر ہو سکتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کی نشانی بتا کے وَلْتَقُمْ مِنْكُمْ اُمَّتِ يَسُنَ لَا رَفَارِ تم میں جو ہے ایک ایسی جماعت جو جو ہے غیروں کو اسلام کی دعوت ہے اور ان سے جو ہے نا جو برائیاں ہیں برائیوں کو روکے اور نیکیوں کا عمل کرے وہی لوگ جو ہے نا فلاح پانے والے ہیں تو یہ کام کو اگر پلان بنائیں گے تو مسلمان جو ہے ان شاء اللہ ساری دنیا میں جو ہے نا صحابہ اکرام کے غلبے کا راز یہی نا جو آپس میں لڑتے نہ بیٹھے
بلکہ جو ہے قافلہ ہوتا تو قافلہ کے تبلیغ بھی ہوگی تو غیروں کے پاس ہو، جہاد بھی ہونا تو غیروں کے پاس ہو، اپنے سے جو ہے لڑتے بیٹھنا یہ سب سے بڑی بزدلی اللہ سدھاروں پر میں روح کہتی ہے مسلمان کو مسلمان سمجھو، فرقہ کہتا ہے مسلمان ہے کافر پکا، ایسے جھگڑوں میں بلا دودھ رہے گی کیوں کر اس کو کہتے ہیں کہ قرآن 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 جانے سے مراد یہ قرآن جو ہے نا، بعض لوگ بولے ہر بار جاتے ہیں قرآن جانے سے مراد روح ہے، قرآن کا جانا قرآن جانے کے برابر ہے، جبکہ قرآن کی روح تمہارے اندر سے نکل رہی ہے، قرآن ایک قرآن سمے کر قرآن متحد ہونے کے لیے کہہ رہا ہے کہ تم منتشر ہو جاتے، قرآن جو ہے نا آپس میں ایک دوسرے کے دوست بنا تم دشمن بنا، تو یہ جو ہے قرآن کریم چلے جانے کے مگر عادی بھائی تمہارا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا ربی اتنا ربی اتنا قرآن اتنا قرآن کانا منجورا یا ربی، یعنی حضور نبی کریم سورہ فرقان کی یاد ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس دن شکایت کریں کہ اے میرے رب میری قوم نے قرآن کو چھوڑ دیا، وہ قال رسول یا ربی انی قومی اتخذ ھذا القرآن مہجورا، یعنی میری قوم نے جو ہے نا قرآن کو چھوڑ دیا، چھوڑنے سے مراد جو ہے قرآن تو بہت پکڑے کے بیٹھا ہے لیکن قرآن کا کام چھوڑ دیا، قرآن کا جو جذبہ تھا وہ چھوڑ دیا، تم جو ہے وضع میں تم ہو نسارا تو سمجھوں میں ہنوں وہ مسلمان ہو جنہیں دیکھ کے شرما جاؤ، یہودی بھی شرما جاتے وہ عمل ہے، عمل کے لیے کیا ہے یہودیوں کی کتابیں ہیں، دنیا کی نئی تہذیب ہے، قرآن کو چھوڑ دیا، قرآن علامہ اقبال علیہ جناب فرماتے ہیں کہ ان غلاموں کا یہ مسلک ہے کہ ناقص کتاب کہ سکھاتی رہے مسلم کو غلامی کے ذریعے، خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں، ہوا کہ درجہ فقیحان حرم نہیں تو اپنے، یعنی جو ہے خود تو نہیں بدلیں گے لیکن قرآن بدلیں گے، خود کو جہنا دوسرے علاقوں میں چلا قرآن کو جہنا تبدیل کرتے رہے، اور جو ہے قرآن کو یہ سمجھ کے چھٹے کہ جنہیں غلامی کے طریقے نہیں سکھاتا ہم غلامی کرنا چاہتے ہیں انگریزوں کی، تو بہرحال جو ہے اسلام کا وہ جذبہ صحابہ اکرام کا پیدا ہو تبلیغ اسلام کا اور مسلمانوں میں متحد ہو تو یہ جو ہے اسلام ساری دنیا کا قائم ہوتا ہے غالب ہونے کی واحد جو ہے نا راز یا واحد جو ہے نا خوبی ہے یہی ہے کہ مسلمان متحد ہو، بڑا اس سورے کے اندر اللہ تعالیٰ اس رکو میں گیارہویں رکو میں اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے اتحاد کے تعلق سے بہترین جو ہے نا یہ صحابہ اکرام کے دور سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے جو اتحاد ہے اس اتحاد کی جو ہے نا بتا کے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے دکھ جو ہے نا جوڑنا چاہتا ہے کہ اللہ کا منشا توڑنے کا نہیں ہے، اللہ وصل چاہتا ہے تو برائے وصل قدن آمدی نہ برائے قتل قدن آمدی، تم صرف جو ہے وصل خواہی کے لیے پیدا ہے، صلح کل مشرب بنا خاصی اگر ہے یار کی دشمنوں سے دوستی غیروں سے یارانہ، دشمنوں سے دوستی غیروں سے یارانہ، غیروں سے بھی جو ہے یارانہ ہو اور دشمنوں سے بھی دوستی ہو، تو یہ جو ہے نا صلح کل ایسے جو ہے نا صلح یا ایسے جو ہے نا محبت اور قوت کا پیغام ہمارے پاس ہو جو سارے انسان آ کر یہاں پر امن محسوس کرے، تو بہرحال یہ قرآن کریم کا فرمان ہے کہ ہم جو ہے ساری دنیا کو متحد کرنے والے ہیں، اگر ہم یہ آپس میں رہتے بیٹھیں گے تو اتحاد کا کام جو ہے ادھورا رہ جاتا، بہرحال اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو توفیق دے کہ قرآن کریم پہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پہ عمل کرتے ہوئے ساری دنیا کے مسلمان متحد بنے اور جو ہے اسلام کی تبلیغ کے لیے بڑے بڑے قربانیاں دینے کے لیے تیار ہو، اور یہی جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ فرمان ہے کہ وصف اللہ حقہ تو خاطی ولا تبوت اللہ علیہ وسلم، اور جو ہے نا اللہ سے ڈرنے کا مراد یہی ہے کہ تم جو ہے نا اللہ کے فرمان پہ چلنے کے لیے بڑے بڑے قربانیاں دینے کے لیے راضی ہو جاؤ، اور یہ قربانیاں جب دیتے رہیں گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری ایسے بڑے بڑے جو ہے نا فرشتوں سے ملائکہ سے تعریف کرتا جو تمہارے بہنوں کو ماننے بھی نہیں رہتا، بہرحال اللہ تعالیٰ میں سمجھ کی بسی پتا کرے بارہ اللہ منفانہ بیا سے ملایا تمہارا ربی کا